नमस्कार साथियों। इस वीडियो को बनाने के पीछे मेरा एक छोटा सा मकसद है। मकसद यही है कि आप लोगों को कोविड-19 की जो दूसरी लहर चल रही है, जो बड़ी घातक है, उसमें कुछ वैकल्पिक चिकित्सा के बारे में बताऊं। आज ये माना जा रहा है कि कोविड की जो दूसरी लहर आई है वो ज़्यादा घातक है बजाय प्रथम लहर के, और इस महामारी की चपेट में अभी पूरा भारत आया हुआ है और लगातार दिन प्रतिदिन नवीन केसेज में उनकी संख्याओं में तेजी से इजाफा हो रहा है। कोविड के लक्षणों को देखें तो सामान्य बुखार, खांसी, जुकाम, हाथ पांव का टूटना इत्यादि शुरुआती लक्षण होते हैं। मेरा जो मेरी चिकित्सा के बारे में बताना है वो शुरुआत में ही उन्हीं लक्षणों को ख़त्म करने के लिए हो सकता है कि आपके लिए उपयोगी साबित हो। एलोपैथ में और एलोपैथिक डॉक्टर्स के द्वारा बड़ा कारगर इलाज किया जा रहा है। मेरा जो सुझाव है वो केवल एक वैकल्पिक चिकित्सा मात्र है। मैं ऐसी कोई गारंटी नहीं ले रहा हूँ या ऐसा कुछ भी नहीं कह रहा हूँ आपको कि इलाज रामबाण है या 100% आपको इससे फर्क पड़ेगा। मैं 3 चीज़ों के बारे में बताऊंगा आपको। प्रथम है गोमूत्र। हमारे यहाँ शिवांबु और गोमूत्र का उपयोग आयुर्वेद और चिकित्सा पद्धतियों में बताया गया है। दमा और खांसी के लिए कहते हैं कि गोमूत्र या शिवांबु का उपयोग बड़ा उत्तम होता है। तो प्रथम अपन गोमूत्र की बात करते हैं। अगर आपको लगता है कि आपको खांसी हो रही है, आपको दमे की शिकायत है, तो आप प्रतिदिन खाली पेट सुबह गोमूत्र का उपयोग कर सकते हैं। 10 से 15 ml गोमूत्र पानी में मिलाकर आप लीजिए और नियमित लीजिए। दूसरा मैं आपको बता रहा हूँ, आयुर्वेद में लक्ष्मी विलास रस और गिलोय घनवटी का उपयोग किया जाता है। लक्ष्मी विलास रस का उपयोग मुख्यतः खांसी और श्वास संबंधी जो भी बीमारियां हैं उसके लिए किया जाता है। बुखार, पुराने बुखार में भी इसका उपयोग किया जाता है। आप 2 गोली सुबह लक्ष्मी विलास की और 2 गोली गिलोय घनवटी की सुबह और शाम दोनों समय लीजिए। इस प्रकार 4-4 गोलियां, 2-2 गोली लक्ष्मी विलास, 2 गोली गिलोय घनवटी सुबह, 2 गोली लक्ष्मी विलास और 2 गोली गिलोय घनवटी शाम को लीजिए। आप देखेंगे अगले 2 से 3 दिनों में ही आपके जो श्वास संबंधी रोग हैं, खांसी है, बलगम है, उसमें असातित सुधार नजर आएगा। जैसा कि आयुर्वेद में है कि आयुर्वेदिक औषधियों को उपयोग करते समय हम लोग खटाई कम खाते हैं। उड़द की दाल है, अचार है, छाछ है, दही है, इनका उपयोग नहीं करना चाहिए। तो ऐसे ही इनमें भी परहेज रखना है जो उचित रहेगा आप सबके लिए। ये कोई रामबाण इलाज नहीं है, एक वैकल्पिक चिकित्सा है जो हो सकता है कि आपके लिए बहुत उपयोगी हो। तो आप इसको आजमाएं और प्रयोग करके देखें। लक्ष्मी विलास और गिलोय घनवटी बैद्यनाथ, चरक, डाबर, पतंजलि इत्यादि सभी की आती है और सभी के द्वारा मिल जाती है। गोमूत्र अगर आप किसी गाय का ताज़ा मिल जाए तो उससे उत्तम कुछ नहीं हो सकता। नहीं तो बाज़ार में बहुत सी कंपनियां गोमूत्र को बेचती है, आप उसको भी उपयोग में ले सकते हैं। मेरा आपसे इतना ही अनुरोध है
कि आप इस इलाज को एलोपैथिक चिकित्सा के इलाज के बदले के रूप में ना माने, ना इसको ये माने कि ये 100% सुरक्षित है और इसी से इलाज संभव होगा। नहीं, ये कोई कोरोना का इलाज नहीं है। ये केवल और केवल एलर्जिक और जिसको कहें मौसम बदलाव के कारण होने वाले खांसी जुकाम के कारण होने वाली बीमारियों को रोकने के लिए उचित होता है। पर इसका जो मैंने अनुभव लिया है, जो मैंने उपयोग में लिया है, या मेरे दोस्तों को या मेरे चिर परिचित रिश्तेदारों को उसको दिलवाया है, उनको बड़ा अच्छा लाभ मिला है। इसलिए मैं आपसे भी अनुरोध करता हूँ कि आप भी एक बार इसको काम में लेकर देखें, और अगर इसका लाभ मिलता है तो अन्य लोगों को इसको बारे में बताने के लिए और उपयोग लेने के लिए प्रेरित करें। धन्यवाद। जय हिंद।